अरे कैसे डॉक्टर हो यार, मेरी खांसी नहीं ठीक कर पाए। क्यों भाई, क्या हो गया? दवाई तो दी थी। अरे मेरा खांसी नहीं ठीक कर पा रहा, किस टाइप के डॉक्टर हो आप? अरे रे शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, मेरे को देखने दो। जब उस डॉक्टर ने उस मरीज को टटोला तो देखा तो उसकी जेब में एक बीड़ी और सिगरेट दोनों का बंडल निकल आया। तो डॉक्टर बोलता है, अरे मेरे भाई, मैंने तेरे को इतनी अच्छी दवाई दी, तेरे को इतने अच्छे से देखा, पर जब तक ये सिगरेट और बीड़ी जेब में रहेगी और इसका उपयोग करोगे, तब तक ये जो तंबाकू और निकोटीन इसमें है, ये मेरी अच्छी से अच्छी दवाई को फेल कर देगा। इसलिए अच्छा डॉक्टर वही है जो अपने मरीज की स्मोकिंग के हैबिट को समझे, उसकी स्मोकिंग की हैबिट को हटाए, तभी खांसी के ऊपर विजय पाई जा सकती है।